हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस चैनल में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम यह जानने वाले हैं कि आप अपने क्रोम ब्राउज़र में कोई भी वीडियो ओपन करते हो और उसकी वॉइस नहीं आती है, तो आप कैसे ठीक कर सकते हो, हम इस वीडियो में पूरा जानने वाले हैं। आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखें। उससे पहले यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिले। तो चलो शुरू करते हैं। आपको अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र में आ जाना है। उसके बाद ऊपर जो थ्री डॉट दिख रहे हैं, इस पर जाना है। अब थोड़ा नीचे आना है और सेटिंग पर जाना है। सेटिंग में आ जाने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है। अब जहाँ साइट सेटिंग लिखा है, इस पर जाना है। अब आपको नीचे की साइड स्क्रॉल करना है। अब जहाँ साउंड लिखा है, इस पर जाना है। इसमें आने के बाद आप देख सकते हैं कि यह बंद है, इसलिए आप जो भी वीडियो या सॉन्ग चलाते हो उसकी वॉइस नहीं आती है, क्योंकि यहाँ से बंद होता है। आपको यहाँ से इसे इनेबल कर देना है। यह करते ही आप जो भी वीडियो क्रोम ब्राउज़र पर चलाओगे उसकी वॉइस आ जाएगी। तो आप इस तरह से अपने क्रोम ब्राउज़र में आ रही वॉइस प्रॉब्लम को दूर कर सकते हो। आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर करना ना भूले और मुझे कमेंट बॉक्स में भी ज़रूर बताएं। इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका धन्यवाद।